ओ माई गॉड, आई कांट बिलीव दिस। मैंने इससे पहले 2-3 क्रिम्पर यूज किया है बट दिस इज गाइज बेस्ट। मतलब क्या बताओ, इसकी स्ट्रेटनर कर्लर अच्छी तो है ही बट क्रिम्पर अमेजिंग है, बेस्ट क्रिम्पर है गाइज। हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी वेगा 3-in-1 हेयर स्टाइलर का, जिसमें आपको हेयर स्ट्रेटनर मिलेगी, हेयर कर्लर मिलेगी एंड हेयर क्रिम्पर मिलेगी एक साथ। तो इसकी आउटर पैकेजिंग जस्ट लाइक दैट। तो इसकी इनर पैकेजिंग मतलब प्रोडक्ट कुछ इस तरह की है गाइज, इसमें आपको तीनों चीज एक साथ मिलेगी। तो एक एक करके मैं आपको दिखाती हूँ। इसकी जो कॉर्ड है ना गाइज, काफी बड़ी है, ये देखिए। एंड इसकी ये कॉर्ड 360 रोटेट होती है। एंड दिस इज द मशीन गाइज। ये क्लैंप है हेयर कर्लिंग के लिए। एंड ये जो स्ट्रेटनर प्लेट्स है ना गाइज, ये क्रिम्पर प्लेट है, आप देख सकते हैं। एंड इसकी जो स्ट्रेटनर प्लेट है, क्रिम्पर प्लेट सभी सिरेमिक कोटेड है। तो यहाँ पर आप देखिए गाइज, यहाँ पर एक स्विच है एंड यहाँ पर एक स्विच है। तो जब आप इसे प्रेस करेंगे तो इधर ऊंचा हो जाता है थोड़ा, तो ये जो क्रिम्पर है ये ओपन हो जाती है। एंड इसके बाद जब आप इसे प्रेस करेंगे ना तो क्रिम्पर लॉक होके स्ट्रेटनर ओपन हो जाती है। ये देखिए, यहाँ पर इसकी ऑन ऑफ स्विच है एंड इंडिकेटर है। यहाँ पर स्विच ऑन ऑफ होने से इंडिकेट होगी यहाँ पर लाइट। एंड इसमें आपको कोई भी टेम्परेचर कंट्रोल की कोई भी फैसिलिटी नहीं मिलेगी। और मैं आपको इसके डेमो दिखाती हूँ। तो अभी इसकी क्रिम्पर ओपन है। सबसे पहले मैं आपको कर्ल करके दिखाऊंगी हेयर को। तो कर्लिंग आपको कैसे करना है ये देखिए। इसकी जो दोनों स्विच है दोनों साइड में आप देखिए, इसे आपको ठीक मिडिल पोजिशन में इस तरह से लाना है। ये देखिए, इधर एंड इधर सेम है। एंड ये जो है मशीन पूरा लॉक होगी। अभी ये जो आप देख सकते हैं राउंड सा है, इसे आप एज योर कर्लर यूज कर सकते हैं। तो फर्स्ट एक स्टैंड मैं आपको दिखाती हूँ कर्ल करके। तो मैं यहाँ पर बी ब्रांड का ये हीट प्रोटेक्टिंग स्प्रे अप्लाई कर लूंगी। ये देखिए, मैंने ऑन कर दिया, ये इंडिकेटर लाइट ऑन होगी। अब मैं वेट करूंगी, मैक्सिमम 1 मिनट आपको वेट करना है। तो अभी ये गर्म हो गई। सो मैं इस क्लैंप से इसे यहाँ पर चिपका के इस तरह से रोल करके आपको वेट करना है मैक्सिमम 20 सेकेंड्स। ऑलमोस्ट 15 सेकेंड्स हो गई है। अभी मैं इसे ओपन कर रही हूँ। एंड सी गाइस, सो इसकी बैरल की डायमीटर एग्जैक्ट नहीं लिखी हुई है, तो मुझे पता नहीं इसकी बैरल की डायमीटर कितनी mm होगी। बट आपको इस तरह की कर्ल मिलेगी गाइज। अगर आप वेवी बाउंसी हेयर चाहते हो, वेवी कर्ल्स चाहते हो, तो आप ये कर्लर यूज कर सकते हैं। नाउ मैं आपको हेयर स्ट्रेटनर यूज करके दिखाऊंगी। वेल, मेरी हेयर ऑलरेडी स्ट्रेट है। आप लोग कमेंट करते हो कि स्ट्रेट हेयर पे स्ट्रेटनर यूज करने का क्या फायदा। फिर मैं इसे में करके दिखाती हूँ। अब कर्ली हेयर मैं कहाँ से लाऊं। काफी अच्छी है गाइज। इंस्टेंटली आपकी हेयर को काफी ज्यादा शाइनी बना देती है। ये देखिए। सो दिस इज कर्ल, दिस इज स्ट्रेट। गाइज, अभी मैं आपको हेयर को क्रिम करके दिखाऊंगी, जिसके लिए मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि मैंने इसके काफी रिव्यूज देखे हैं एंड क्रिम पर इसकी अमेजिंग है। ओ माई गॉड, आई कांट बिलीव दिस। मैंने इससे पहले 2-3 क्रिम्पर यूज किया है बट दिस इज गाइज बेस्ट। मतलब क्या बताओ, इसकी स्ट्रेटनर कर्लर अच्छी तो है ही बट क्रिम्पर अमेजिंग है, बेस्ट क्रिम्पर है गाइज। सो अगर आप अच्छी कोई क्रिम्पर की सर्च कर रहे हो ना, तो आप ऑब्वियसली इसे बाय कीजिएगा। एक साथ आपको स्ट्रेटनर एंड कर्लर भी मिल जाएंगे। तीनों ही काफी अच्छी क्वालिटी की है बट बेस्ट है क्रिम्पर। मुझे क्रिम्पर सबसे अच्छी लगी है। स्ट्रेटनर कर्लर तो अच्छी है ही, ट्रैवलिंग के लिए काफी अच्छी है। सॉरी, गर्म है। ट्रैवलिंग के लिए काफी अच्छी है क्योंकि तीनों एक साथ आपको मिल रही है एंड बजट फ्रेंडली है। अगर आप अलग से कर्लर, स्ट्रेटनर, क्रिम्पर बाय करते हो तो आपको बहुत ज्यादा कॉस्ट बढ़ जाएगी, बट ये आपको बजट में आ जाएगी गाइज। सो काफी अच्छी लगी है मुझे गाइज। आप इसे ऑब्वियसली बाय कीजिएगा। इसकी बाय लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। अगर आप सोच रहे हो कि खरीदूं या ना खरीदूं, तो डेफिनेटली आप बाय कर सकते हो, मैं गारंटी देती हूँ।